And welcome to JGATE interactive session. I extend a warm welcome to our Vice Principal Dr. Ajit Singh and Mr. Ajay Sahai, Manager Training JGATE North from Informatics Global and Handling Training Division for entire North India. Welcome, sir. I welcome all the faculty members who are a part of this great workshop session. I will introduce now Mr. Ajay Sahai to you. He is having extensive training experience of around 15 years in training division for Indian as well as international projects. He has given his best of services to many corporates, including government and non-government organizations. He will demonstrate today on JGATE, a treasure trove, an e-journal, the treasure trove of knowledge and information. And he will be training us, he will be giving us live training on that. So I hope that we all will benefit from this great session, since JGATE is a treasure trove of knowledge. And we all as teachers are researchers also. So we all need to know how this treasure trove is available to us, but somehow we are not making optimum usage of it. So today, Mr. Ajay Sahai will demonstrate live on the benefits of accessing JGATE. And since it is an interactive session, all your queries and doubts would be appreciated. Now I request our Vice Principal, Dr. Ajit Singh, and to kindly please come up on the stage along with Mr. Ajay Sahai to honor him. Very good afternoon, everyone. The introduction is already given, but still, before starting this wonderful session along with the live demonstration, I would like to introduce a bit of apart from what has been said, so that we will be interacted and we will be quite enough to interact each other. Your question will be answered and I will be feel energized to ask questions to you, so that you will be answered whether you would be knowing it or not. But yes, I am here to help it out, because this training was scheduled earlier. I mean, it was supposed to be scheduled, but due to the lot of curriculum activities which happens in all of the universities and the institutes, this got the delay. But still, today we got a chance to interact with you all and to give you idea and this the information about using this JGATE, which is already subscribed by your institute. So we need to understand as to why it is useful and how it is important for all of us, that we will be knowing it and then we will be using it accordingly, so that it will increase the uses and the visibility for what your institute is paying. This is very important for us to understand and to utilize it. I'm sure that I'm audible to the last bench people who are sitting there. If not, I mean, you can raise, I will use it. Though I use mic very less, because when I was conducting similar workshop in IIT Mumbai, there was an audience of around more than 500 sitting in auditorium. So the people were curious to know whether I would be able to connect with each and everyone. So they, started with this mic system and everything. But when I started it, people were saying, no, you can use without the mic because your voice is too audible. It's okay. Anyways, and definitely what ma'am had said, this training session is going to be very interactive. It's not just a workshop. It's moreover knowledge transfer. Knowledge transfer, it means to connect with you people in terms of the technology. This is all technology related stuff that we're using it. So we'll be using it. And I've been to everywhere. Already she has given introduction. But yes, absolutely, I have extensive experience of more than 15 years in this
training in this operation division and have worked with many of the corporate like Tata Consultancy Services for the US, UK, everywhere I've been to. And I have seen the people, how they are effective in using it, the technology. Nowadays, technology is growing very fastly. We need to understand it. We need to make technology as our friend. We should not, you know, give them chance to take us completely dependent on the technology. We should use technology as per our need. Because technology is a very, very big part, which actually if gives knowledge to you, it actually takes control of yours as well. So we need to understand where we want to use a technology and how we can use the information out of it and then to utilize it. I will be starting and then this is the PPT, where it is? Oh, Jitesh sir. Actually, what the agenda for today, for what I am here, your institution is subscribing this platform since a long time, quite a long time. But still, when we see, either we don't understand how to use it, or either we don't understand where to use it. For that purpose only I am here, I will be guiding you, and that's what I said. That yes, after this today's session, you will see how drastic it will change and how people will be using it effectively. So the name of this particular workshop, it has been kept, the effective utilization of JGIT. There is a difference between use of any platform and effective use of any platform. Huge difference between, both are the words only. But there is a difference between both of them. Effective utilization means that where you want to use it for your own benefit. And everybody nowadays, what we call it, like people are using it, but everybody wants to see like what are the benefits of mine if I'll be using it. Absolutely right. Everybody looks for their own benefit. Here I would say in education industry, it's very important to go with technology, take the chances, whatever it is, and then to utilize it. So that it will definitely give us a chance to grow. Everybody looks for a growth. Even if you are studying here or the faculty members are here and all, everybody wants a growth. And for a growth purpose, now the technology is increasing very fastly across the globe. So we need to understand how to use it and all. So here we'll be telling you about effective utilization of this JGIT. JGIT means, how many of you knows about what is JGIT? How many of you knows what is JGIT? If don't know, don't worry. That's what I said. Like I'm here to guide you or I'm here to tell you about everything. Whatever the things that will come here. JGIT is a journal gateway. JGIT means journal gateway. It's a short form. Journal gateway. Now if I ask, do you understand journal? I'm sure that it would be a fool questions for me. Journal, everybody knows. What is journal? Many of the people connects journal with whatever the content or the journals only which has been published by the any publisher. I'll be using Hindi, I'll be using English, both word, so that you will be understanding it proper. Or in case there would be something which, because I'll not be able to speak in Punjabi definitely. I understand I am in a community setting, standing in Punjabi, but still though I use that, but for a home purpose only, wherever I used to. But yes, here I'll be using Hindi and English both, which is universal language. This
JGate is a journal gateway. Many people connects like journal क्या होता है कि whatever the content is published on a platform, journal related to that only it is journal. Wrong. Journal it can connect with anything like if a student is studying in any university, any college or anything, उनका subject, whatever it is that they are studying, their content, everybody wants a specific and validated information to be studied. Information तो बहुत सारी है. It's a huge information. One question it was asked in IIM Indore. I was covering the same audience there in the IIM Indore as well. They asked one question. Sir, I agree that this is what you said, like this information is there and all, everything. Information, it's too vast. Ab mujhe ye batai ki Google is there. You all understand? Yes, Google is there. I agree. Google is a big platform. Search karne ke, then we can search it. Whatever we wish to, we can search it over the Google. But why would we go and choose this JGate platform? Absolutely correct answer. मतलब करेक्ट क्वेश्चन तो बिल्कुल सब सही है. आपको क्या लगता है? कोई भी जो भी बताना चाहता है, they can raise hand, I will give them the chance. No matter सही बोलो गलत बोलो, hardly matter for me. Unless and until you will speak, unless and until you will say whether wrong or right, I won't be able to connect it with you. Right? Absolutely. One correct answer. Authentic. What else? Indexed होगा, peer reviewed होगा. Absolutely correct, sir. Another very nice answer has come. Reliable information. Absolutely. What else? Latest. Latest is correct. अभी तक जितने आए हैं मेरे पास एकदम valid, एकदम correct वाले sentence आए हैं मेरे पास. Accurate knowledge. Yes, absolutely. देखिए अभी आपके यही सवाल जब IIM इंदौर में पूछा गया था तो ऐसे ही जवाब उनके कलीग्स ने दिया था, which is absolutely right. हमें करेक्ट इंफॉर्मेशन चाहिए because we are studying, we are into a educational industry. It is very important for us कि मुझे validated information चाहिए. मैं कुछ भी उठा के नहीं पढ़ सकता हूँ, नहीं पढ़ सकती हूँ. Google is a समंदर. Google एक समंदर है. वहां कुछ भी information होती है, people can make an account and they can upload it there. Huge database है, सारी चीजें available है, वहां पर समंदर है वो. और खासकर जब आप education industry में हैं, तो आप कुछ भी पढ़ के नहीं जा सकते हैं करने के लिए. You need to have a complete validated information. जो एक सर ने यूज किया स्पेसिफिक टर्म, टेक्नोलॉजिकल टर्म यूज किया, टेक्निकल वर्ड यूज किया, दैट इज पीयर रिव्यूड टर्म. अभी मैं आगे बताऊंगा आपको व्हाट ऑल द टर्मिनोलॉजी विच पीयर रिव्यूड कैसे होता है, कैसे आता है. एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर्स आए हैं यहां पर. सेम थिंग जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे, इंफॉर्मेशन ओवरलोडेड हैज बीन एन इंक्रीजिंग प्रॉब्लम सिंस द रेजोनेंस पीरियड. इंफॉर्मेशन का ओवरलोड होना ये शुरू से ही चला आ रहा है. मल्टीपल इंफॉर्मेशन आर देयर, मल्टीपल. एक ब्रेन ही एक ऐसा चीज है जिसके अंदर कहते हैं आइंस्टाइन ने, वी नो आइंस्टाइन एवरीबॉडी राइट, आइंस्टाइन ने कहा था जब उन्होंने अपना रिसर्च किया था दैट दे हैव गिवन अ कोट, ह्यूमन अपने रियल ब्रेन का मतलब उनका जो ब्रेन है ओनली 0.92% यूटिलाइज करता है. 0.92 एंड आफ्टर यूजिंग 0.92 अगर वो यूज करता है तो आप समझ सकते हैं कि हम चांद तक जा चुके हैं. अगर हम थोड़ा सा और बढ़ेंगे तो हम कहां जाएंगे हम सोच सकते हैं. तो हम एक्चुअल अपने ब्रेन का, हमारा ब्रेन इतना बड़ा है, इतना समंदर है ये, कि अपने ब्रेन को यूटिलाइज नहीं करते हैं. अगर हमने अपने ब्रेन को सही दिशा में अगर यूटिलाइज करना शुरू कर दिया तो इट विल गो बियॉन्ड आवर एक्सपेक्टेशंस. I cannot even tell you as to how. In this digital age of this crucial to validate and find relevant information, that's what my question was earlier. Ki why not to go with the Google and why to choose a platform that is JGate?
is to validate and find relevant information from a vast number of available resources. ये करना हमारे लिए is very important. हमारे लिए ही नहीं, education industry हो चाहे वो research industry हो चाहे वो any industry if I talk about for, क्योंकि जिस JGATE is being used in across all the vertical across India, whether it's a government organization or it's a non-government organization, हर जगह use होता है क्योंकि everybody wants a specific and authentic information to be published. और वो चीजें उनको यहाँ से नजर आती है. How do you use it? We'll learn. For example, I have given or any of your faculty member has given you a specific, you know, the topic to do a paper research, something on that, and to submit it. What do you do? Begin research, then you identify keyword, topic matter, then you do study, then understand, analyze, discover, document, and finally you report it back to the person who has given you to make a report onto that. This is what we usually do in our day-to-day life. Whatever, अगर आपको कुछ किसी ने कहा कि इस टॉपिक पर आप अपना लिख के लाइए या फिर आपको इस पर एक रिसर्च बनाना है, टॉपिक करना है, आपको एक टॉपिक दे दिया गया, इस पर एक नोट बना के लाइए, तो दीज आर द प्रोसीजर दैट वी फॉलो यूजुअली. और इस पर्टिकुलर प्रोसीजर को फॉलो करने के लिए व्हाट वी नीड टू डू, वेयर वी लुक एट जर्नल, ई जर्नल, मैगजीन, पीरियडिकल, बिब्लियोग्राफी, मेटा डेटा, ओपैक, पब्लिशर, एब्स्ट्रैक्ट, कमर्शियल, इंडेक्सिंग, सेफ्टी, ई बुक्स, ISSN, इतनी सारी चीजों को मैं चेक करता हूं टू मेक अ स्पेसिफिक रिपोर्ट एंड टू सबमिट इट बैक टू द पर्सन हु हैज आस्क्ड मी टू मेक अ रिपोर्ट ऑन दैट. इतनी चीजें हमारी डे टू डे चीजें होती है, इतनी चीजों को मुझे बॉदर करना पड़ता है एक जनरली. अब इतने सारे जो टॉपिक्स मैंने यहां पर आपको लिखे हैं, इसमें आई होप कि दीज आर द वर्ड्स, जिसमें मैं एक वर्ड पूछूंगा, मेटा डेटा. हाउ मेनी ऑफ यू अवेयर व्हाट इज मेटा डेटा? डेटा अबाउट डेटा. ओह एब्सोल्युटली करेक्ट सर. मेनी मेनी मोर एंड मोर इंटेलिजेंट इवन पीपल आर हियर इवन आई वुड से यस सर. सर डेटा अबाउट डेटा. एनीबडी एल्स वुड लाइक टू ऐड समथिंग ऑन टू इट और हैव सम अदर मेटा डेटा एग्जांपल एनीथिंग? सारे के सारे हम गूगल करते हैं, वी डू गूगलिंग. फॉर एग्जाम्पल you type your Khalsa College Patiala in a Google. In a left hand side there are a lot of, you know, the website, web pages, references page, वो सारे लिख के आते हैं. And on the right side when you look at, एक छोटा सा वहाँ पर एक आता है इसमें कि आपके Khalsa College Patiala का website link होता है. And there is 4-5 line written कि Khalsa College Patiala कब start हुआ था और ये Khalsa College Patiala कहाँ पर है, यहाँ पर आपके Patiala में address given. तो when you looks at and you think, oh, this is for the Patiala College for which I was inquiring to the Google. This is what. Then you click onto the Khalsa College Patiala website and then you go inside. And then you collect all the information from there. So, the 4-line information you got on the site, data of data, Khalsa College Patiala, the small abstract wali information you got, that is called metadata. So, here too, that इतनी सारी चीजों को मुझे बॉदर करना पड़ता है किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक पर जाने के लिए. सिंप्लीफाई योर रिसर्च विद जेकेट. जितनी सारी चीजें मैंने पीछे देख के आपको बताई कि आपको एक स्पेसिफिक पर्टिकुलर टॉपिक पर आपको इफ somebody has asked you to make a report or to submit to report it out, submit it. तो पीछे जो हमें इतनी सारी चीजों को बॉदर करना पड़ता है, इट्स नॉट अ सर्च इंजन, इट्स अ डिस्कवरी प्लेटफॉर्म. इट्स अ, अभी हम आगे देखेंगे, व्हेन विल कम टू द जेगेट, व्हाट इज जेगेट वाला पार्ट भी इस पर आएगा, देन विल लर्न मोर ऑन टू दैट. इट्स अ डिस्कवरी प्लेटफॉर्म, स्कॉलरली डेटाबेस जर्नल डिस्कवरी प्लेटफॉर्म व्हिच इज कॉल्ड जेगेट. Simplify your research with JGATE.
अब नाउ हियर इट हैज कम कि व्हाट इज जेगेट इज एन एक्सेस गेटवे टू डिस्कवर ग्लोबली जर्नल इन अ सिंगल प्लेटफॉर्म. मार्क माय वर्ड हियर, एन एक्सेस गेटवे टू डिस्कवर ग्लोबली जर्नल. Global means you can find a relevant and authentic information, journals, topics related to your content or the search area with a variety of globally published journals. Whether it's from India, America, London, Japan, Russia, wherever it is. You wish to map the kaunga ki how you can go and search it accordingly and it will display you the exact result. It's a global e-journal single platform. This particular, the organization is 50 years old, this Informatics Global, but they have launched this JGate platform in 2001. JGate is the world largest database of journal articles. It's the world largest platform for journal articles platform, where more than 50,000 plus indexed journals are available. Indexed journal. Valid and authentic. 60 million journal articles are available in this platform. And there is a separate username and password which has been given to the library professionals. You can consult them. They will give it to you. And then you can use it from anywhere that you wish to. That is the username and password that has been given to the librarians. And one is another, you know, for the track uses report and for other administration related, you know, this JGate platform access, it is being given to the library. For that, they can track it accordingly. So that username and password is specifically given for the librarians. It has separately given to them. So none of your concern is related to that particular username and password. But another username and password that you can consult and it will give it to you. Or either if you'll be using it within this campus, it won't ask you to put the username and password or something. When you will open the page will look like this. This will be the page which will open. Same page I will show you when I'll open it live, show you live, then it will come to you. It's a complete JGate is a big. Samandar wali baat hum kar rahe the na? तो अगर मैं कंप्लीट JGate की बात करूं, फुल JGate, इट्स अ ह्यूज, जिसके अंदर एग्रीकल्चर एंड बायोलॉजिकल साइंस, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज, बेसिक साइंस, बायोमेडिकल साइंस, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, सोशल एंड मैनेजमेंट साइंस, इतनी सारी चीजें एक कंप्लीट JGate का पार्ट होती है. नाउ डिपेंडिंग ऑन द इंस्टीट्यूशन टू इंस्टीट्यूशन की व्हाट सॉर्ट ऑफ रिक्वायरमेंट दे हैव and what they have subscribed to. So you will be able to use a specific related to the journals or the finding search engines will work accordingly the subscription will have to your institutions. So here too it's there. You can go ahead and can look at and then you will find the complete set of information. And here, this particular page per if I talk about for it, ये तो हुई JGate के सब्जेक्ट, कितने सब्जेक्ट्स इस पर्टिकुलर एक JGate प्लेटफॉर्म के अंदर हैं. इसके अलावे अगर मैं देखूंगा फॉर द ईज ऑफ यूजर हाउ टू यूज इट, इफेक्टिव यूज इट, फॉर द कन्वीनियंस दैट शुड नॉट एक्चुअली ऑल्टर व्हाट आई एम लुकिंग फॉर एंड व्हाट इट इज रिफ्लेक्टिंग टू मी. फॉर द ईज ऑफ यूजर इट हैज बीन डिजाइंड ब्यूटिफुली and it's getting designed day and every day according to the feedbacks that we are receiving from the different institutions, colleges and all, that they are giving it like we want something this kind of it to be modified and to give this kind of access as well. So bahut sari cheeze isme wo add kari gayi hai. There is a basic search engine for a layman person who don't know how to use it and all. There is a basic search engine. Basic search, when you will type here inside and then search, it will reflect your topic related to your search area. And again, mark my word, the result it will display, it will be authenticated and validated.
it will be validated. The second one is browse A to Z. When you click on the browse A to Z, I will show you when I'll click it. A to Z, whatever the topic that you will be searching it, related to that particular things, A to Z, all sequence wise it will come and you can select it accordingly. I'll show you. Another one is author finder. Somebody knows the author name. I want Rabindranath Tagore book. I want Mahatma Gandhi's book that he has published. I want Sidney Sheldon's American novel script writer. Sidney Sheldon's book, you can write it. I want engineering, any author name, I want to do that. I want a social management and science related any author name. You can go ahead and can click onto the author right finder and then you can type the author name. Now see what will happen. When you will type any author name, it might be possible that a similar name would appear multiple times, but same name person can be many. But it will display you the whole set of all the author name, and then you can choose it accordingly which name that you are finding it. And then you can choose it, click, and once you click on to go, it will show you the number of articles or the journals that particular author has been published using this platform. So it's a wide range. The moment you will start using it, see, this is 1 hour session or something. So it won't give you complete taste unless and until you will use it by yourself. When you will start using it, you will learn more. Another thing is advanced search. Advanced search is something related to, I will show you. When you will have an expertise onto it, when you will start searching, when you will be knowing it, how to search it and all stuff, then it will come to the advanced search. Advanced search mein kya hota hai? Aisa bhi ho jaye, या ऐसा भी हो जाए या दोनों हो जाए. बहुत लोगों की होती है दिमाग में, या तो ऐसा मिले या फिर दोनों के बीच का कुछ ऐसा मिल जाए मुझे. तो देयर इज एन ऑप्शन एंड और टॉपिक पर दैट यू कैन चूज इट एंड इट विल डिस्प्ले अकॉर्डिंगली द रिजल्ट टू यू. सो दैट्स व्हाट आई सेड, लाइक दिस प्लेटफॉर्म हैज बीन डिजाइंड फॉर द ईज ऑफ यूजर एक्सेस सो दैट यू वोंट हैव एनी प्रॉब्लम यूजिंग इट. How to use it and the effective information are not there. It's not. Many of the user who have used it lively for the many a times, on the multiple times, and they have analyzed it, how beautiful it is, and then they are giving a lot of feedbacks as well, that we can design it something in this way as well and all. The same thing which has come to our notice a year back, logon ne kaha, हमने एक्सेस किया आपके पटियाला यूनिवर्सिटी का यूआरएल, यूजर आईडी एंड पासवर्ड दैट वी यूज़ देंगे, चाहे मैं यहाँ के विद इन कैंपस में कर रहा हूँ या कर रही हूँ या फिर बाहर कहीं पर मेरे पास यूजर आईडी पासवर्ड जो दिया गया लाइब्रेरी से वो हम यूज़ देंगे. अब इसमें बहुत सारे यूजर, मल्टीपल यूजर होंगे. अब इस पर मुझे, मैंने अपने सर्च किए, मैं चेक कर रहा था या कर रही थी, मैंने कई सारे जर्नल्स ऐसे चेक किए जो देखे जो मुझे अच्छा लगा कि हाँ ये जर्नल मेरे रिलेटेड, मेरे फील्ड से रिलेटेड है, मेरे टॉपिक्स सर्च टॉपिक्स से रिलेटेड है. क्या मुझे फिर आज से 10 दिन के बाद अगर मुझे सर्च करना होगा, अगेन आई नीड टू गो फ्रॉम द स्क्रैच टू सर्च, अगेन इट विल टेक टाइम. इज देयर एनी पॉसिबिलिटी दैट आई मीन इट कैन बी एडेड इनटू दिस प्लेटफॉर्म बाय विच इफ आई बी यूजिंग इट टुडे, टुमारो, डे आफ्टर एंड ऑल, or after 15 days, 20 days, if I'll be using it again, I want to see like my, all the journals that has been, you know, searched by myself should be there at one place. Can I track it? Yes. When this feedback has come from the multiple places, then we saw and received lot of feedback from different universities and all. And we saw similar feedbacks are coming from many places. Then we asked our developer who was sitting, all the developers and all sitting in the Bangalore office, head office is in Bangalore. So they are all IITians and all. So they thought, we can implement it in this way, we can design it. Then what another additional feature it has been added into this, using this username and password which has been given by your university, under this you can create your own profile.
under this platform. I'll show you how to create, and that should be created. I mean, you should create a profile. मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि what all are the benefits that you will be getting it when you will create your own profile. आप अपनी खुद की profile इसके अंदर बना सकते हैं. When you will be using it, अब उसके importance क्या-क्या होते हैं that we will be learning it ahead. कि अगर खुद का profile मैं create करता हूँ या करती हूँ, तो उससे मेरा benefit क्या होगा कि आज की date में, for example, मैंने एक topic search किया, उसके journals मेरे पास आ गए. उसका वर्जन 1.1.1 दैट आई हैव सीन इट एंड आई हैव सेव्ड इट टू द माय फोल्डर आफ्टर क्रिएटिंग माय ओन फोल्डर इनटू देयर आई विल शो यू हाउ टू क्रिएट योर प्रोफाइल एंड ऑल और फिर आपने अपने फोल्डर में उसको डाल दिया अब आफ्टर 8 मंथ 1 ईयर और 9 मंथ और 6 मंथ 5 मंथ व्हाटएवर टाइम अगर उसी ऑथर ने उसी पब्लिशर ने उसी का कोई दूसरा वर्जन पब्लिश कर दिया एक्सटेंडेड वाला 1.1.2 और या 1.1.3 कर दिया एक्सटेंडेड वाला एडवांस वाला तो यू नीड नॉट टू गो इन सर्च अगेन व्हेन यू विल क्रिएट योर प्रोफाइल तो ये आपसे आपका मोबाइल नंबर और आपका ईमेल एड्रेस पूछता है वेयर यू कैन पुट योर ओन पर्सनल ईमेल एज़ वेल जब भी उसका दूसरा वाला वर्जन आएगा ना इट विल डायरेक्टली गो टू योर ईमेल एड्रेस इट वॉन्ट आस्क यू कि आप दोबारा जाइए प्लेटफॉर्म में सर्च कीजिए इट विल डायरेक्टली रिफ्लेक्ट टू योर ईमेल यू कैन क्लिक एंड यू कैन रिव्यू इट Because most of the, अगर मैं बात करूं कि most of the research institutes, चाहे वो डिफेंस की हो हर जगह यूज हो रहे हैं आपको पता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में भी है पीएमओ ऑफिस में भी है हर जगह है तो डिफेंस में क्या होता है कि द साइंटिस्ट हु आर सिटिंग देयर दे डोंट हैव इनफ टाइम कि वो इन चीज़ों को बैठ के सर्च कर पाए उन्होंने ये फीडबैक दिया कि इस पर कुछ ऐसा चेंज कीजिए डू सम काइंड ऑफ चेंजेस जिससे कि मुझे बैठ के टाइम नहीं मिलता है मुझे चेक करने का आई डोंट हैव दैट मच टाइम आई एम इनटू द रिसर्च एरिया आई नीड टू हैव अ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन वो चीज़ें हैं तब उस पर हमने उनको बताया कि यू क्रिएट अ प्रोफाइल और उस पर अलर्ट सेट कर दीजिए जाके डायरेक्ट में देयर आई विल बी शोइंग यू यू कैन सेट एन अलर्ट अब उस पर रिलेटेड जितने भी आएंगे इट विल डायरेक्टली कम टू योर ईमेल एड्रेस सिंपली यू क्लिक एंड यू विल बी एबल टू लॉग इन तो इट गिव्स अ लॉट ऑफ ईज एक्सेस टू द यूजर्स कि आप कैसे जाएंगे चीजों को चेक करेंगे एंड इट विल रिफ्लेक्ट अकॉर्डिंगली टू यू अब बेनिफिट्स ऑफ जेगेट की जो मैं बात कर रहा था कि इट विल कम लेटर बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस करी है यहाँ पर सिंगल पॉइंट एक्सेस फाइंड इन अ लाइब्रेरी मल्टीपल वेज टू डिस्कवर फुल टेक्स्ट हाउ मेनी ऑफ अस नोज अबाउट व्हाट इज फुल टेक्स्ट नहीं आता मैं बताऊंगा आपको व्हाट इज फुल टेक्स्ट डू वी नो क्या बोला आपने Absolutely, yes. What else? बहुत अच्छा बोला आपने करेक्ट फुल टेक्स्ट इन्होंने कहा पीडीएफ का उनका पूरा अवेलेबल हो दैट इज फुल टेक्स्ट कुछ और कोई ऐड करना चाहता है वर्ड डॉक्यूमेंट भी हो सकता है हाँ क्या होता है सर वर्ड डॉक्यूमेंट भी हो सकता है ओह यस एब्सोल्युटली राइट वर्ड डॉक में भी हो सकता है पीडीएफ में भी हो सकता है एब्सोल्युटली फुल टेक्स्ट का मतलब है व्हेन यू विल क्लिक ऑन टू द लिंक जितने भी उसके फुल टेक्स्ट के वर्जन अवेलेबल होंगे उस ऑथर के उस पब्लिशर के वेदर इट इज इन वर्ड फॉर्मैट वेदर इट इज इन पीडीएफ फॉर्मैट आर्टिकल फॉर्मैट इट विल डिस्प्ले यू देयर जितने सारे कंटेंट होंगे उसमें दैट इज द फुल टेक्स्ट And full text will come in green lock. अब मैं दिखाऊंगा where is green lock and red lock. और जब red lock आता है तो उसका full text version available नहीं होता है. अब जब red lock आता है तो why full text are not there? IIT Delhi में ही एक ने पूछा था मैं morning में I was discussing with the librarian कि कुछ लोग जो है वो कहते हैं कि मुझे कुछ research topic पे search करना है कुछ ऐसे content मुझे चाहिए जो कि बिल्कुल रिलेटेड टू माय रिसर्च टॉपिक है बड़े हाई फंडामेंटल जर्नल्स होते हैं अब स्पेसिफिक जो उसके ऑथर होंगे और उन्होंने जिस पब्लिशर के थ्रू से कंसल्ट करके इस प्लेटफॉर्म पे अपने आप को लॉन्च किया होगा तो उनके अपने बीच में कुछ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ऑथर एंड पब्लिशर्स के बीच अकॉर्डिंग टू दैट वो जब पब्लिश करते हैं तो वो क्या करते हैं वो कहते हैं कि हमने याद दिया अब आपने देखा कि उसके कंटेंट जो अवेलेबल है दैट इज इन रेड लॉक इट्स नॉट कमिंग इनटू द फुल टेक्स्ट
तो बड़े सारे लोगों का कंसर्न आया था, आईआईटी बॉम्बे से एक आया था, तब मैं उधर का वेस्ट रीजन भी देखता था, तो आईआईटी बॉम्बे में गया हुआ था, तो आईआईटी बॉम्बे से सवाल आए थे कि हमने एक कंटेंट सर्च किया है, ये वाला कंटेंट जो है इट्स नॉट अवेलेबल इन फुल टेक्स्ट बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, आईआईटी दिल्ली में भी आया हुआ था ये चीज कि ये वाला कंटेंट जो है यहाँ पर रेड लॉक में दिख रहा है बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट और रिलेटेड टू माई रिसर्च टॉपिक ही है, ये वाला जर्नल मुझे चाहिए, हाउ डू आई फाइंड इट। तो जो कंटेंट होते हैं उसको क्या किया गया, उसके बाद से कुछ इंप्लीमेंटेशन ये हुआ था कि अब उसके जो भी कॉन्ट्रैक्ट होंगे ऑथर एंड पब्लिशर के बीच, जिसकी वजह से वो फुल टेक्स्ट नहीं दे रहा है वो, बट स्टिल हमने ऑथर का डायरेक्ट ईमेल एड्रेस मेंशन करना शुरू कर दिया वहां पर कि यू यूजर कैन डायरेक्टली इंटरेक्ट विद द ऑथर राइटिंग एन ईमेल एंड आस्किंग कि आई वांट, आई मीन वी सॉ योर मेटा डेटा। मेटा डेटा समझ में आ गया कि क्या है, जो मेटा दिख रहा है मैंने पहले, इसलिए पहले एक्सप्लेन कर दिया व्हाट इज मेटा डेटा, कि वी सॉ योर मेटा डेटा, इट विल बी अवेलेबल देयर and it is related to my research topic or the topic that I am working on and I want a full text of it. You can directly interact with the end, you know, the author. अब यहाँ पे एक सवाल आता है कि why would you bother to reply your email? Right? Why would that author will bother to reply your email when you will be sending an email? क्या वो आपको जानता है? नहीं जानता है. क्या आप उसको जानते हो? नहीं जानते हो. वो इंडियन है, अमेरिकन है, यूएस का है, कहाँ का है, तो उसको क्या फर्क पड़ा? आपकी ईमेल आएगी तो आपको रिप्लाई क्यों करेगा? ओहो, एब्सोल्युटली, मैंने कहा ना कि यहाँ पर एक से एक इंटेलिजेंट लोग बैठे हैं जो कि कुछ टेक्निकल वर्ड, जिस वर्ड को मैं चाह रहा था कि कोई ना कोई कहीं से निकल के आए एक वर्ड, साइटेशंस। Author are hunger to get citations. Hunger. They are hunger to get citations. अब मेरा बात होता है, उसने आपको फुल टेक्स्ट भेज दिया, राइट? क्या उसको citations मिल गया? उसने आपको भेज दिया फुल टेक्स्ट, citations मिल गया उसको? सर, जब आप रेफरेंस करेंगे उसको, कितने इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट लोग हैं यहाँ। मैं कई सारे वर्ड जो सुनना चाहता हूँ वो सारे अपने आप ही, ऐसा तो मेरे पास आईआईएम में भी जवाब नहीं आया था। इनफैक्ट मैं आपको बताऊँ, व्हेन यू विल रेफरेंस, लेकिन उसको यहाँ पे कुछ मिला है, यहाँ पर उसको कुछ तो मिला है। इस जगह पर जब आपने मेल लिखा उसको या उन्होंने आपको भेज दिया, उसको कुछ तो मिला होगा यहां पर से। क्या मिला होगा उसको? बहुत शॉर्ट टर्म है, हम लोग सारे सोशल मीडिया यूज करते हैं, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा, सब यूज करते हैं। इसको एक टेक्निकल टर्म में, जब इस टर्म में बात करते हैं ना, व्यूज इट, उसको हिट्स मिले, राइट? ही गॉट अ हिट व्हेन यू विल बी यूजिंग दिस जेगेट प्लेटफॉर्म, क्योंकि उसने अपने आप को लॉन्च ही किया है जेगेट पर, उसके कॉन्ट्रैक्ट है उसके पब्लिशर के साथ, और पब्लिशर के थ्रू से उसने जेगेट प्लेटफॉर्म को चूज किया है। तो व्हेन यू विल बी यूजिंग दिस जेगेट प्लेटफॉर्म एंड राइटिंग एन ईमेल, तो उसको हिट्स तो मिल गए यहां से। एक ऐसा स्टोरी हुआ था, मुझे याद है आज से करीबन एक डेढ़ साल दो साल पहले की बात है, अमेरिका का कोई एक यूनिवर्सिटी था, उस यूनिवर्सिटी में उसका जो वहां पर उसके ऑथर थे या जो भी थे, उन्होंने क्या किया था कि नॉर्मली उसने यूएस में अपने आप को पब्लिश किया था किसी प्लेटफॉर्म पर रखते हुए, और उसको विद इन थ्री मंथ जो है उसको अराउंड मोर देन 60-70,000 उसके पास साइटेशंस आ गए थे। तो उसके पास ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कॉल आई थी कि यू कम एंड वर्क विद अस। तो देयर आर मल्टीपल थिंग्स, यू नेवर नो द यूजर, आई मीन दिस इज द डिजिटल एज, डिजिटल एरा, वी नेवर नो कि व्हेन वी विल बी यूजिंग इट, एंड हम जब अपने आप को प्रोजेक्ट करते हैं तो कब कहां क्या हो जाए, आई नेवर नो दैट। तो सेम थिंग इज हियर कि जब हम देखते हैं उन चीजों को, यूटिलाइज करते हैं, जब हमने किया उसको, जब हमने उसको हिट्स, तो उसको मिल गए यहां से और फिर आपको भेजेगा। अगर मैं लेमन टर्म की बात करूं, जो मैं जनरली अगर मैं बताने की कोशिश करूं,
कि अगर किसी को इफ आई से बहुत सारी जगह पर कि देर आर मल्टीपल फिल्म्स गेटिंग रिलीज एवरीडे, बहुत सारी फिल्म रिलीज होती है और आजकल की फिल्म कुछ अच्छी होती है, कुछ बेकार होती है, कुछ अजीब होती है, तो पीपल डोंट वॉन्ट टू यू नो द वेस्ट मनी और समथिंग आई से. बट वेन यू से लाइक कि बहुत सबके सबने मेरे ख्याल से 3-8 फिल्म सबने देखी होगी, तो वेन यू से अब कुछ लोग आए मेरे पास आके कहने के लिए कि चलो देखते हैं मूवी निकली है, एंड वेन यू से लाइक कि मतलब ये वाली मूवी आजकल की सारी बकवासी मूवी आती है, बट द सेम पॉइंट ऑफ टाइम वेन आई से कि अरे चलते देखने के लिए, ये उसी डायरेक्टर की इसने 3-8 बनाई थी, राइट? तो पीपल से पीपल दिमाग में क्या आता है, अच्छा जो उसने बनाई थी तो अच्छी हंसी मजाक की मूवी है, इसका मतलब अच्छी ही होगी. मैं उसको कनेक्ट कहां से कर रहा हूं, आप देखो उसको इंटायरली, देयर इज नो वे टू कनेक्ट इट, बट मैं लेमन टर्म में अगर समझाने की बात करूं तो ये कनेक्शन का तरीका है कि वहां से क्या होता है कि पीपल अंडरस्टैंड ओ अच्छी बनाता होगा, चलते हैं देखने के लिए, तो उसको वहां पर से क्या हो रहा है कि एक्साइटेशन मिल रहा है लोगों को. तो खासकर अगर मैं एजुकेशन इंडस्ट्री की बात करूं, इट्स वेरी वास्ट, यहां पर हमारे पास कुछ भी अगर इंफॉर्मेटिव अगर हमारे पास आ रहा है और वो करेक्ट इंफॉर्मेशन आ रहा है, व्हेन वी आर यूजिंग इट, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू यूटिलाइज इट. कस्टमाइज एक्सेस टू लाइब्रेरी सब्सक्रिप्शंस, कस्टमाइज एक्सेस टू पर्सनल लाइब्रेरी. पर्सनल लाइब्रेरी की बात वही है जो आपको मैं बताऊंगा अभी, अपना फोल्डर कैसे क्रिएट करेंगे इन साइट. टेक्निकल सर्च प्रोप्राइटरी इंक्लूजन ऑफ सिंगुलर एंड प्लुरल यूके यूएस वेरिएंट एंड और एंड, जो मैं एडवांस सर्च की बात कर रहा था. अब इस प्लेटफॉर्म में एक और ब्यूटी एड करी गई है, इस टेक्नोलॉजी को जो डिजाइन किया गया, दैट इज ऑन टू द बुलियन टेक्नोलॉजी, विट इज द वेरी फास्ट इन दिस एडवांस टेक्नोलॉजी जिस पर गूगल काम करता है, उस टेक्नोलॉजी पर इसको यूज किया गया है. When you will be typing into the search something, it will display you multiple result. It will show you ki which one that you are looking for. Are you looking for this one? You don't know the exact, you know, the complete sentence, complete word. But when you type, it reflects you, shows you ki aap ye dhoondna cha rahe hain, aap ye dhoondna cha rahe hain, you can reflect it. So it works on a Boolean technology. Journal ranking inclusion. बहुत सारे आज की डेट में लोग क्या होते हैं कि they looks for कि जर्नल्स तो इतने सारे अवेलेबल है, 60 बिलियन जर्नल्स अवेलेबल हैं इसमें, बट आई वांट समथिंग द जर्नल विच शुड कम टू माय रिलेटेड टॉपिक एरिया, रिसर्च एरिया, स्पेसिफिक रैंक वाले जर्नल्स चाहिए मुझे. बहुत सारे लोगों ने ये कहा, कुछ लोग एच इंडेक्स पे देखते हैं, कुछ लोग आई इंडेक्स पे देखते हैं, कुछ लोग एस जे आर पे देखते हैं, सामेगो जर्नल रैंकिंग, ये सारे रैंकिंग होती है. जैसे हर चीज को रैंकिंग पे डिवाइड होती है, तो जर्नल्स को भी इतने सारे ऑथर्स ने अगर लिख करके अपने आप को प्लेटफॉर्म में ला दिया है, तो उनकी भी रैंकिंग डिवाइड होती है कि आपके जर्नल किस रैंक के हैं, आपके जर्नल किस रैंक के हैं. अब नैस की रैंकिंग होती है, एग्रीकल्चर की होती है, एग्रीकल्चर वाले जितने होते हैं सब नैस पे ही सर्च करते हैं कि मुझे नैस रिलेटेड जितने आ रखे हैं उसी को चाहिए मुझे. अब ये जो रैंकिंग डिसाइड करता है ये कौन करता है? जर्नल्स. जर्नल्स हमने इसमें डाल दिया, हमने अपने सारे, मैं दिखाऊंगा आपको रैंकिंग पर ही, हाउ यू कैन फिल्टर द रैंकिंग. रैंकिंग पर अब मुझे देखना है तो हु डिफाइंस किसकी रैंकिंग ये होगी. थॉमसन रूटर्स. एक तो बहुत अच्छी बात जो सर ने शुरुआत में कही थी कि पीयर रिव्यूड होता है, राइट? अब पीयर रिव्यूड क्या होता है? पीयर रिव्यूड होता है कि एक आपने अपना जर्नल को लिख दिया एंड यू हैव अपलोडेड, यू हैव कम अप, यू नो, पुट इट इनटू द ऑनलाइन पोर्टल. अब उससे पहले ऐसा नहीं है कि आज के डेट में मैंने लिख दिया अपना जर्नल एंड आई वांट दिस टू बी पब्लिश्ड एंड इट विल गेट पब्लिश्ड. नो, इट शुड बी रिव्यूड फर्स्ट. एक तो आपकी इंटरनल टीम जो बैठी होगी पहले वो रिव्यू करेगी. आई एम हियर ऑन टू द लाइव प्लेटफॉर्म नाउ, डायरेक्टली कमिंग एंड आई सिंपली क्लिक्ड ऑन टू द गेट पोर्टल. इसने मुझसे यूजर नेम एंड पासवर्ड नहीं पूछा. It did not ask me to put your username and password, but when you will be using it other side, then it will definitely ask you, and for that username and password is given, and the librarian whosoever will give, you can access it. So the same page it has been accessed here. अब आपके पास जो access यहाँ पे लिया गया है, that's what I said, कि complete JGate is a big use. यहाँ पर आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज एंड सोशल एंड मैनेजमेंट साइंसेज एक्टिव रिलेटेड टू दीज टू टॉपिक्स. यहां पर सारे कंटेंट्स आपके लिए एक्सेसिबल हैं.
The same thing has come here. अब अगर मैं बात करता हूँ आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज में, tell me any topic name that you wish to, that I should type here, search here. सारे साइंस वाले, म्यूजिक वाला, जो भी है. मैं नॉर्मली आर्ट्स लिखता हूँ. अब सी हियर, दैट्स व्हाट आई टोल्ड यू कि दिस वर्क्स इन अ बूलियन टेक्नोलॉजी, राइट? सो व्हेन आई टाइप सिंपल जस्ट आर्ट्स, इट डिस्प्लेस मी आर्ट्स इन बिजनेस, आर्ट्स इन क्राफ्ट, आर्ट्स इन कल्चर, आर्ट्स इन एंटरटेनमेंट, आर्ट्स इन ह्यूमैनिटीज, आर्ट्स इन आइडियाज, मल्टीपल थिंग्स दैट इट इज डिस्प्लेइंग एंड शोइंग इट टू मी. कि अब आप इसमें ढूंढ लो कि आपको क्या ढूंढना है, किसको आप सर्च कर रहे हो. फॉर सपोज इफ आई गो आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज, आई क्लिक ऑन आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज, देन आई विल क्लिक ऑन सर्च. इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है. यस, सी अंडर दिस आर्ट एंड ह्यूमैनिटीज देयर आर 155 आर्टिकल्स अवेलेबल. Out of that, full text are 67 which are available. If I click onto the full text one and see how to search it, the same way you started it, I have showed it to you. ऐसे इसे देखेंगे. अब जैसे ही मैंने arts and humanities को type किया, search किया, तो ऐसे मेरे पास content आ गए. Now here, if I go treat liberal art humanities on a pair with science, COVID. तो बिल्कुल top right hand corner पर you will see there is a down arrow key. You need to click on down arrow key. जैसे down arrow key पर you will click, it will show you here the green text, that is green tab, that is full text. The moment you will click onto the full text, it will take you to the different page, and here the complete article related to that particular contents is के एक तो ये आर्टिकल मिल गया. नाउ व्हाट आई कैन डू, मुझे ये आर्टिकल अगर पसंद आया, व्हाटएवर इट इज, मैं इसको अपने फोल्डर में यहां से डायरेक्ट ऐड टू फोल्डर करूंगा. इफ आई विल क्लिक ऑन टू हेयर ऐड टू फोल्डर, तो इट विल आस्क मी कि फर्स्ट क्रिएट योर यूजर प्रोफाइल, राइट? यू नीड टू क्रिएट यूजर प्रोफाइल. अब हाउ टू क्रिएट यूजर प्रोफाइल, फॉर दैट पार्ट यू नीड टू क्लिक ऑन हेयर माई जेगेट. Once you click onto the My Jagged, it will open this kind of page, and here you need to click on Create New Account. The moment you click onto the Create New Account, अब क्या हो रहा है? You logged into this Khalsa College Patiala, you know the user ID and the credentials given to you, and it got accessed. Under this, you are creating your own profile. अब यहाँ पे मैं कोई सा भी प्रोफाइल क्रिएट करता हूँ. Anyone can come and can create their own profile. Anybody wish. सर इसमें स्पेस कितना मिलता है? स्पेस कितना मिलता है? सर स्पेस कितना मिलता है? वेरी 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 गुड क्वेश्चन. हाउएवर इसका स्पेस से कोई मतलब नहीं होता है. There is nothing called space कि जो आप ऑक्यूपाई कर रहे हैं. इसमें जो स्पेस है वो ऑलरेडी पब्लिशर्स एंड ऑथर्स के द्वारा लिया जा चुका है, जो कि अपने डेटाबेस को स्टोर कर रहा है यूजिंग दिस प्लेटफॉर्म. तो आपको स्पेस से कोई मतलब ही नहीं है इसमें, क्योंकि स्पेस जो है वो ऑथर्स एंड पब्लिशर्स के द्वारा पहले ही लिया जा चुका है, और आपके पास यूजर आईडी एंड पासवर्ड दिया गया है. तो आप जो यूज कर रहे हैं, इट इज फ्री टू यूज. आपके लिए स्पेस की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आप उनके डेटाबेस से डेटा चेक कर रहे हैं जो उन्होंने पब्लिश करी हुई है. तो देयर इज नथिंग कॉल्ड स्पेस इन दिस प्लेटफॉर्म. अब यहां पर जैसे मैं जनरली आपको दिखाता हूं, जैसे इस पे है अपना कुछ भी नाम क्रिएट, आप देखेंगे यहां नेम, लास्ट नेम, ईमेल एड्रेस, अपना पर्सनल डालेंगे, फिर पासवर्ड अपने हिसाब, अपने मन का पासवर्ड रखेंगे. देयर इज नथिंग कॉल्ड लाइक कि पासवर्ड टू बी आस्क्ड बाय द लाइब्रेरियन और एनी ऑफ द फैकल्टी. यू कैन कीप योर ओन पासवर्ड जो आपको चाहिए, कन्फर्म पासवर्ड, फिर डिपार्टमेंट कौन सा है आपका, फिर योर प्रोफाइल क्या है इसमें आपका, स्टूडेंट है, फैकल्टी है, रिसर्चर है, क्या है वो डाल दीजिए आप. एंड देन देर इज योर लाइब्रेरी आई डी. इफ इन केस लाइब्रेरी आई डी इज देयर,
it's okay that you can put it. Otherwise, it's not mandatory, it's an optional. And then you can simply register and then your new profile will get created. Up now, see here. सेम थिंग अब यहां पर आप देखोगे कि अभी मैंने अब आप क्रिएट करके देखना खुद से देन यू विल रियलाइज इट. अब मैंने आपको प्रोसेस बताया है कि हाउ टू क्रिएट इट. यू कैन क्रिएट इट जिस समय भी आपको टाइम मिले, आप लाइब्रेरी में बैठिए, जहां बैठना है आपको, यू क्रिएट योर ओन प्रोफाइल. अब इस पे बात आती है, बट साइंस का नहीं है तो वो क्या हमें एक्टिव करवाना पड़ेगा? हां, साइंस का लेना पड़ेगा, उसके फंड्स अलग से फिर देने पड़ते हैं. वही ना मैंने बोला सर कि जो जेगेट कंप्लीट है ये बहुत बड़ा है. मैंने जो शुरुआत में दिखाया उसमें साइंस एंड साइंस वाला तो है ही, बायोमेडिकल साइंस का अलग है, और उसके अलावा इसका जो है रिसर्च टॉपिक वाला अलग है, डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग है. तो अगर कंप्लीट कई जगह पे, जैसे अगर मैं बात करूँ IIT IIMs की, तो वो कंप्लीट जेगेट लेते हैं क्योंकि उनके पास तो सब कुछ होता है. तो अगर साइंस वाला एक्टिव कराएं तो थॉमसन रॉयटर्स या क्लेवरिएट जो करवाती है रैंकिंग, उसमें इंपैक्ट फैक्टर वाले जर्नलिस्ट में इंक्लूडेड है. बिल्कुल आएंगे सर, वो चेक करके देख लेंगे आपको. क्योंकि जैसे आप भेजेंगे ना, इस पर सर कंपनी देखिए डिपेंड करता है यूसेज पर कि हाउ पीपल. अभी तक क्या हो रहा था कि पीपल, हमारे पास सब्सक्राइब तो था, हम तो सर सिर्फ साइजर यूज करते हैं या इजराइल के यूज करते हैं या अमेरिकन यूज करते हैं. इसके बाद कभी एक बार एक्सेस होने दीजिए, फिर हम इसको यूज कीजिएगा एंड देन सी द डिफरेंस. एक हमारे यहाँ हम वी आर बाइंडेड टू UGC. UGC में कुछ स्पेसिफिक जर्नल्स का लिस्ट बनाई है, UGC के लिस्ट करते हैं, वो भी क्या इंक्लूडेड है इसके अंदर? होंगे सर, बिल्कुल होंगे. क्योंकि देखिए जितने भी जर्नल्स अगर इसके अंदर, अगर जो आप बता रहे हैं वो सारे, अगर आपको लिस्ट ऑफ जर्नल्स अगर देखने भी होंगे पहले कि कितने हैं, तो उनको मैं बताऊंगा जितेश जी को, वो उनको लिस्ट ऑफ जर्नल्स वहां से पूरा लिस्ट आपके पास जो आना होगा, साइंस वाला जो चाहिए होगा तो साइंस वाला जो पूरा जर्नल का लिस्ट उनके पास पहले भेज देंगे. यू कैन चेक इट, आपको लगता है कि वो जाना चाहिए, यू कैन रिकमेंड इट. वो पूरी जर्नल की लिस्ट ही आपके पास भेज देंगे, जो आने आप चेक कर लीजिए. तो इसमें जिसमें भी आपको चाहिए होगा वो पूरी लिस्ट पहले ऑर्डर करना होगा. वही मैं कह रहा था ना कि कंप्लीट सेट ऑफ लिस्ट ऑफ हमारे डोमेन के हैं, वो हम चूज कर सकते हैं. बिल्कुल, आप उसमें जो डोमेन कब चूज करके उसको रिकमेंड कर दिए, वो एक्टिव हो जाएगा यहाँ पर. बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है. देखिए मैं किसी भी प्लेटफॉर्म की कभी भी बुराई नहीं करता, कभी नहीं बुराई करता, चाहे वो कोई भी प्लेटफॉर्म. अब कई लोग बोलेंगे गूगल स्कॉलर क्यों नहीं, वो भी तो प्लेटफॉर्म है. गूगल स्कॉलर में मोस्टली जर्नल्स मिलते हैं अमेरिकन, मोस्टली अमेरिकन मिलते हैं उसमें. गूगल का ही एक प्लेटफॉर्म है गूगल स्कॉलर, जो उसने अपना बनाया है स्कॉलरली प्लेटफॉर्म के लिए. अभी मैंने थोड़ी देर पहले जो अगर इसमें दिखा रहा था, अगर आपने देखा PPT पे मेरा ध्यान दिया होगा, तो दिस जेगेट इज द वर्ल्ड लार्जेस्ट डेटाबेस ऑफ कलेक्शन ऑफ यू नो द स्कॉलरली जर्नल डेटाबेस. तीसरी सबसे बड़ी बात, ये उन सबसे सस्ता है. ठीक है, अगर मैं IEEE की बात करूं तो मुझे एग्जैक्ट नहीं पता उसका क्या है नहीं है, बट इट कॉस्ट अराउंड 8-9 लाख समथिंग है ना, IEEE 8-9 लाख ऐसे कुछ कॉस्ट. अब चूंकि आई एम नॉट फ्रॉम द सेल्स, आई माई सेल्फ इज एन इंजीनियर, आई हैव डन एंड आफ्टर दैट आई वर्कड एज आई मेंशन्ड अर्लियर कि मैंने कई जगह पे देखा है, मैं टेक्नोलॉजी एंड कोर एग्जीक्यूशन पार्ट पे रहता हूँ इस तरह से. तो वो चीज़ है कि कहाँ किसका क्या है नहीं है, जिस तरह से दिस इज द रीजन, कोर रीजन आई टेल यू, चाहे वो IIT हो, चाहे वो IIM हो, चाहे वो DRDO हो, चाहे वो रिसर्च इंस्टीट्यूशन हो, Now you can analyze and understand कि चीजें कुछ नहीं होती तो IIT and IIM जैसे institutions they want to use it. तो once use it and see as to how this. आप यहाँ से अपने login से खोल सकते हैं science वाले.
मेरा यूजर आईडी एंड पासवर्ड मेरे पास यहाँ पे नहीं, मेरा एक्सेस मेरे लैपटॉप पे होगा, इस पर नहीं होगा क्योंकि मेरा लैपटॉप जो है उस पर इनेबल्ड है, मेरा उसको वो इनेबल्ड है। अब इसके अंदर और भी एक जो ब्यूटी और क्या है चीज जो है अलग सा, वो मैं आपको लिस्ट ऑफ भिजवा दूंगा एक बार जितेश के उस पर मेल पर, वो कंप्लीट जो कंप्लीट लिस्ट ऑफ है, और फिर उस पर आप देख लेंगे कि आपका कौन कौन सा रिलेटेड है उसमें। एंड हियर अनदर थिंग विच हैज कम हियर कि इसके अंदर भी यू कैन फिल्टर इट अकॉर्डिंग टू योर, अब अगर इफ यू सी इनटू द लेफ्ट हैंड कॉर्नर कि किस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड कौन कौन से कितने जर्नल्स अवेलेबल हैं इसमें वो रिलेटेड है, यू कैन फिल्टर इट एंड यू कैन अप्लाई, तो इट विल स्टार्ट शोइंग यू द रिलेटेड टॉपिक जिस पर्टिकुलर टॉपिक पर आपने सर्च किया है। ये तो हो गया आपका कंटेंट कौन सा सब्जेक्ट वाइज। इसके अलावा यू कैन मोर फिल्टर कि आप किसी ऑथर वाइज सर्च करना चाहते हैं, यू कैन ऑथर वाइज, जर्नल वाइज, यू कैन रैंकिंग वाइज, ईयर वाइज, कंट्री वाइज, कि सम पीपल वॉन्ट्स कि मुझे अमेरिकन जर्नल चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि मुझे फलाने पब्लिशर का ही चाहिए। चूंकि अब किसी किसी जगह पर अगर मैं अभी आपकी पीपीटी पूरा ओवर नहीं हुआ था, अगर मैं आपको दिखाता अगर तो अगर एक जनरल सा अगर मैं देखूं जो आपके सोशल साइंस एंड मैनेजमेंट से रिलेटेड अगर है किसी एक टॉपिक पे स्पेसिफिक, अगर उस पर फॉर एग्जांपल कि उसमें अगर 8000 या 10000 अगर उसमें जर्नल्स अवेलेबल हैं तो उस पर क्या होता है कि लोग कहते हैं कि 8000 हैं इसमें बट इसमें रिलेटेड टू माई टॉपिक जो कोर एरिया मेरा है मैं उस पर कैसे देखूंगा जाके, 8000 के 8000 तो मैं नहीं देखूंगा। तो देर इज अ टॉपिक, देर इज अ सब टॉपिक विच हैज बीन गिवन जो मैं आपको भी बता रहा था यहाँ, यू कैन फिल्टर इट अकॉर्डिंगली अकॉर्डिंग टू योर ओन नीड, जो लेफ्ट हैंड साइड वाला देखिए इस साइड दिख रहा है पूरा, यू कैन फिल्टर इट एंड देन इट विल स्टार्ट डिस्प्लेइंग यू द रिजल्ट अकॉर्डिंग टू व्हाट यू हैव सेलेक्टेड इट ऑनटू अ टैब। अब इसके बाद क्या होगा, यहां से देयर इज अनदर फीचर, जैसे ये वाला कंटेंट है, अब मैंने इसको अपने फोल्डर में डाल दिया यहां से, नाउ आई कैन प्रिंट द दिस पर्टिकुलर जर्नल डायरेक्टली फ्रॉम हियर, मैं सिंपली प्रिंट पे क्लिक करूंगा तो वो डायरेक्ट मेरे प्रिंटर्स का एक्ट होगा तो वो यहीं प्रिंट हो जाएगा। इसके अलावा मैं डायरेक्ट ईमेल कर सकता हूँ इस पर्टिकुलर जर्नल को यहाँ से चाहो तो, जैसे मैं क्लिक करूंगा ईमेल पर तो इट विल आस्क मी कि विच ईमेल दैट यू वांट दिस जर्नल टू बी सेंड, यू कैन पुट योर ईमेल एड्रेस, योर नेम, मैसेज, मेल, और ये वाला यहाँ से कंटेंट आपकी एड्रेस उसके पास पहुंच जाएगा डायरेक्ट, तो इट वॉन्ट गिव यू दैट मच काइंड ऑफ थिंग्स के मतलब आप पहले उसको देखो, सर्च करो, फिर किसी को आप जो उसको प्रिंट लेकर के हार्ड कॉपी भेजो, यू कैन डायरेक्टली सेंड डिजिटल टू डिजिटल। इसके अलावा अगर आज की डेट में मैं बात करता हूँ कि अभी मैंने स्टार्ट किया, मैं पूरे टाइम जो है मैंने सर्च किया, देखा, सब कुछ देखा, बाय एंड ऑफ द डे मुझे ध्यान आया कि 4 बजे 5 बजे कि मैंने सुबह 10 बजे जो कुछ देखे थे जर्नल सर्च किए थे मैंने, उसमें कुछ जर्नल जो थे स्पेसिफिक वैलिड थे जो मुझे लग रहा था, और मैंने उसको अपने फोल्डर में डालना भी भूल गया था या भूल गई थी, क्योंकि आपने क्रिएट कर लिया है वो फोल्डर, अपना प्रोफाइल क्रिएट कर लिया है आपने, लेकिन आप उसमें डालना भूल गए तो सोचे कि शाम में डालेंगे, फिर आपको लगा कि अब मैं निकाल करके इसको दोबारा डाल देता हूं, लेकिन आपके ही यूनिवर्सिटी के आपके इंस्टीट्यूशंस के इतने सारे यूजर हैं, इतने लोग यूज कर रहे हैं, तो सबके सब जो यूज कर रहे हैं इसमें कंटेंट आप कौन से ढूंढेंगे, हाउ विल यू बी एबल टू फाइंड इट। तो अब जिस पर्टिकुलर सिस्टम पर आप बैठ के सर्च कर रहे हैं यूजिंग दिस पर्टिकुलर यूजर नेम एंड पासवर्ड थिंग्स, और आपने जिस सिस्टम पर यूज किया है वो सारे कंटेंट आपको सर्च हिस्ट्री में, व्हेन यू क्लिक ऑन द सर्च हिस्ट्री, अभी अभी हमने आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज पर सर्च किया था वो मुझे दिखाने लगा है, यू विल बी एबल टू सर्च अगेन, दोबारा आपको दोबारा जाकर सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इट वुड नॉट डिफिकल्ट फॉर यू, यू गो एंड सर्च इट अगेन, यू कैन सिंपली गो एंड लुक एट देयर ऑन टू द सर्च हिस्ट्री, और फिर वहां से अपने कंटेंट को निकालिए, यू कैन सेंड इट टू योर फोल्डर और वेयर एवर यू विश टू डू दैट। Now see here. मैं बात कर रहा था ब्राउज A to Z. अब ब्राउज A to Z पे जैसे क्लिक करेंगे, तो now you will see A से लेके B तक, और यहाँ पे जो भी कंटेंट मैं डालूंगा, चाहे आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज से डाल रहा हूँ मैं, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज से रिलेटेड जितने भी जर्नल या आर्टिकल्स अवेलेबल होंगे यहाँ पर, वो A to Z में सेग्रीगेटेड अलग अलग डिवाइड करके आपको दिखाएंगे कि यूज इट, क्लिक ऑन ए, क्लिक ऑन बी, क्लिक ऑन सी, और फिर अकॉर्डिंगली यू गो एंड सर्च इट। सिंपल सी बात है कि इट्स अ डिस्कवरी प्लेटफॉर्म एंड इट गिव यू एक्सेस, ईज ऑफ एक्सेस, यू गो एंड सर्च इट,
और जो सर्च करेंगे तो इट वॉन्ट रिफ्लेक्ट यू एक्स वाई जेड एनीथिंग दैट गूगल कैन रिफ्लेक्ट नो इट्स पीयर रिव्यू डेटा विल कम अप इट्स वैलिडेटेड एंड वेल इन्फॉर्म्ड एंड दिस ऑथेंटिकेटेड इन्फॉर्मेशन विल बी देयर विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल द एजुकेशनल पीपल एंड स्टफ तो एक बार आप जब यूज करोगे इसको व्हेन यू यूज इट दैट्स व्हाट आई सेड इन अ वेरी बिगनिंग कि मैं आपको बता दूंगा आप जब तक उसको यूज नहीं करेंगे मैं आपको 10 दिन लगातार भी आके बताता रहूंगा तो भी फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन अगर इसके बताने के बाद अगर इफ यू विल स्टार्ट यूजिंग इट डेफिनेटली जब आप सर्च करेंगे तो आपके पास और आइडियाज आएंगे नए नए चीजें आपके निकल के आएंगी देन यू कैन सजेस्ट एज वेल कि आपको इसमें और क्या क्या चीज ईज लगता है कि जो हो सकता है जैसे कि अलग अलग चीजें जब अलग अलग जगह से आई है तो उसमें माई प्रोफाइल क्रिएट करने वाला हो चाहे वो सर्च हिस्ट्री वाला हो चाहे डिफरेंट है ये सब फीडबैक्स के बाद ही हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट इंडिया के ऑल यूनिवर्सिटीज से तो वैसे ही व्हेन यू विल बी यूजिंग इट मुझे पता है कि व्हेन यू विल स्टार्ट यूजिंग इट अब आपको दिक्कत नहीं होगी क्योंकि यू हैव एन आइडिया हाउ टू यूज इट अभी तक आइडिया नहीं था हमारे पास नाउ आई हैव अ बिट ऑफ आइडिया आई कैन गो अहेड एंड सर्च इट अकॉर्डिंगली एंड कैन लुक एट कि हाँ ये चीजें इसमें इंफॉर्मेशन है दैट आई कैन लुक फॉर तो अगर मैं उन चीजों को देखूंगा यू सर्च इट क्रिएट योर ओन प्रोफाइल प्रोफाइल तो जरूर क्रिएट कर लेना एक बार सारे के सारे उससे कई तरह के बेनिफिट्स होंगे दैट यू विल बी गेटिंग अलर्ट्स आते रहेंगे आपके पास उससे रिलेटेड जो होंगे वो आएंगे यू वुड हैव टू स्पेंड मच ऑफ टाइम टू सर्च अगेन द सेम टॉपिक दैट यू स्टार्टेड बिगनिंग सर्चिंग एंड ऑल सो देयर आर एन नंबर ऑफ थिंग्स विच विल गाइड यू टू हेल्प सर्च मोर एंड मोर तो सी एस टू हाउ दिस विल बी हेल्पफुल वट ऑल द क्वेश्चन दैट यू हैव इन योर माइंड आस्क मी Yes. Any questions that is in your mind? आप पूछो सवाल पूछो तभी मुझे समझ में आएगा कि हाँ so, ये सारा आपने यूजर साइड की तरफ से बताया Being an author, how we can add our article to this? ये तो सवाल कितने अच्छे थे ये यूजर हो गया अब being an author, absolutely. This platform helps you ki if you have written any article and you want same thing to be published on a portal, right? That's what the question. Yeah. You want to get it published. Definitely, this JGate will help you. जो 16,000 publisher मैंने आपको बताए थे अभी, 16,000 publishers are already indexed with this. When you approach, मैं आपको एक email address अभी दिखा देता हूँ, लिख देता हूँ, बता देता हूँ मैं आपको. You can write an email to that Bangalore office team. कि आई हैव रिटन एन आर्टिकल एंड आई वॉन्ट सेम टू बी पब्लिश्ड अंडर दिस जेगेट और एनी ऑफ द यूजिंग दिस पब्लिशर तो दे विल सेंड यू द इंटायर डिटेल्स कि यू कैन गो अहेड विद दिस एंड ऑल एंड दे विल बी यू नो द गिविंग यू लॉट ऑफ पब्लिशर्स डिटेल्स एज वेल वेर यू कैन अप्रोच इट और दे विल बी अप्रोचिंग इवन ऑन बिहाफ ऑफ यू दे विल बी अप्रोचिंग इट बाई इन्फॉर्मिंग यू ये चीजें मैं ऐसे कर सकता हूँ या आप ये देखो इस तरह से पब्लिश होगा दे विल हेल्प यू तो उसका एक ईमेल एड्रेस है दैट इज वो आप नोट कर लो एक बार यहाँ पर मैं पीपीटी में ही होगा इंटर कोड एट एंड ये वाला जो है jcoordinator@informaticsglobal.com यू राइट इट डाउन दिस